जैसा मैंने कहा सर फाइनली इट्स हियर कंग्रेचुलेशंस एंड जैसा मैंने कहा बहुत सारे इमोशंस हैं व्हाट डू यू हैव टू से लुकिंग एट ऑल ऑफ देम Well, I'm very curious to know what the press is thinking, and I'm sure कि आपके पास बहुत सवाल होंगे और मेरे पास कुछ जवाब हैं जो मैं देना चाहता हूँ तो we can soon हो जाए तो यहाँ पे we'll start with the question answers but before that to invite on stage the man जो कि यहाँ पे मतलब ऐसा I don't know यार मुझे थोड़ा गुस्सा आ गया उनके ऊपर give it up for Akshay Khanna ladies and gentlemen brilliant performer and one of the coolest actors of the industry Akshay, what do you have to say? As I said, गुस्सा आ गया मुझे थोड़ा इस कैरेक्टर के ऊपर. Didn't you feel कि जो आपके फैंस हैं, बड़े-बड़े हार्डकोर फैंस हैं, they'll think यार क्यों क्यों? Why would you do a movie like this? इस इतने ग्रे शेड्स के साथ. Yeah, I think people will enjoy the character. Hmm. It's a character as in the promo it comes across as a little someone who's taking sides with somebody who's committed a crime. But that's the story. But as far as the character goes, I think people will enjoy it once they watch the film. But those eyes say a lot, huh? मतलब वो भी साथ साथ बोल रही है और यहाँ पे भी दिख रहा है वो मुझे. Akshay Khanna, ladies and gentlemen, and now to invite on stage, she's one of the coolest actresses हमारी industry की. She's one of the most hardworking actresses. Give it up for Richa Chadda, ladies and gentlemen. And one more time, she's killed it over here. You've been vocal with your opinions, you know. आपने कभी ऐसा खुद को रोका नहीं है कुछ भी जब आप बोलने पे आती हैं बोल डालती हैं. So कहीं ना कहीं ये कुछ personal भी था इसमें या it was just a professional तरीका to you know vent it out. I don't know. I think the director very nicely tapped into that sense of justice I have and I was able to channel it. Through this character. Rest, I think you should wait to watch the film. देखेंगे, तब पता लगेगा. Also, ladies and gentlemen, please put your hands together for this. वो मैंने कहा ना hard hitting है, तो I think इनको भी पूरा credit जाता है. Meera Chopra, ladies and gentlemen, please give it up for her. Meera, we saw the thing. पहले frame से आखिर तक, there was this thing कि we were getting goosebumps and हमको था यार ये हम इससे cope up नहीं कर पा रहे हैं. How did you manage, you know, to get out of it? Oh, to get out of it, पहले तो मुझे ये नहीं पता था how to get into it because it was a very difficult character to portray and I had a completely different vision to it. So I think I will give all credit to Ajay sir because he exactly knew what I had to do and I did exactly the same. बाहर आने के लिए I would just say that when I finished the last schedule, I went home or I was just quiet for like 4 or 5 days. I didn't know what had hit me. It was extremely emotional. It was extremely difficult. I couldn't get out of it. I had to make an effort. बहुत मुश्किल था. आपके लिए मुश्किल था. बहुत ज़्यादा मुश्किल था. And then all I kept thinking was, I don't know how real rape victims, you know, they must be going through. Right. It's terrible. Right. It is. And जैसा मैंने कहा, आपके लिए मुश्किल था, लेकिन आपके सामने जो थे, जिन पर ये सारे इल्जाम लग रहे थे, उनके लिए भी आसान नहीं होगा, because He's such a cool person and बड़े अच्छे इंसान है लेकिन यहाँ पे इसको portray किया give it up for Rahul Bhatt ladies and gentlemen we've seen him इससे पहले भी you know portraying some of the most amazing characters on screen and living those characters sir कैसे देखिए character grey है इसलिए मैंने grey t-shirt पहनी है आज so of course बहुत ही difficult character था portray करने के लिए लेकिन मुझे लगता है कि हर character की एक सच्चाई होती है और चाहे कितना भी बुरा हो उसमें कुछ एक चीज होती है जिसमें डीप जाने की जरूरत थी तो मुझे लगता है रोहन खुराना की भी सच्चाई है जो आप फिल्म देखेंगे तो समझ में आ जाएगी और ऐसे सब्जेक्ट को हैंडल करना उस सेंसिटिविटी के साथ आई थिंक एंटायर मार्क्स गोज टू हमारे डायरेक्टर अजय साहब So he has handled me very well. Talking about the emotions, आपके इस कैरेक्टर के अंदर कितने सारे इमोशंस चल रहे होंगे उसको कंट्रोल कर पाना फिर उसके साथ यू नो स्क्रीन पे उसको दिखाना मैं रोज सेट पे आता था सोचता था मैंने ये फिल्म क्यों की मैं क्यों कर रहा हूँ ये लेकिन कभी कभी अपने आप को गालियां भी देता था अरे यार यही करना था तुझे अब बट मुझे लगता है कि एक एक्टर के लिए ये बहुत ही फिर आज जब मैं ये ट्रेलर देखता हूँ या फिल्म लोग जब फिल्म देख कर मुझे फोन करते हैं और आई थिंक आई बी प्राउड ऑफ दिस फिल्म वन डे कि ये कैरेक्टर मैंने निभाया और इसकी सच्चाई इसकी सामने लाई लोगों के एंड आई थिंक इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फिल्म एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्वर्सेशन दैट वी मस्ट हैव बिल्कुल एंड नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन द मैन बिहाइंड ऑल दिस
जिन्होंने इस सब को बैक किया है. गिव इट अप फॉर मिस्टर कुमार मंगत लेडीज एंड जेंटलमैन. इससे पहले भी कई सारी फिल्में हैं. कंटेंट ड्रिवन सिनेमा की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं सर और उनकी पूरी टीम की बात जरूर होती है. सर इससे पहले दृश्यम, रेड, ओमकारा, यू हैव गिवन अस सो मेनी सुपर डुपर हिट्स और वो फिल्में जो कि दिल पे छाप छोड़ गई. विद दिस सर एक बड़ा ब्रेव अटेम्प्ट है सर, क्या कहेंगे? काफी सोचना पड़ा जब स्क्रिप्ट हमारे पास आई थी. हम पूरी टीम कम से कम 3 महीने तक इसके बारे में डिस्कस करते रहे कि इसको कैसे जस्टिफाई करें. बहुत सारी चीजें, बहुत रिसर्च की अजय जी और हमने लॉयर से मिले, हाई कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर से हमने पूरी डिस्कस की, पूरा लॉ देखा और पूरा समझने के बाद जब हमको लगा कि ये एकदम करेक्ट हो गया है, दम इसमें आगे बढ़े. और इसमें पूरी स्टार का अक्षय जी, सबने रिचाई, सबने जो मिलके पूरा सपोर्ट किया इस फिल्म में और जिस तरह से ये फिल्म शेप हुई है, मुझे लगता है पब्लिक इसमें एंजॉय करेगी जी. और जो कुछ चीजें ऐसी हैं जो लोगों को पता नहीं है लॉ के बारे में, इस फिल्म से पता चले. राइट, बहुत बहुत खूबसूरती के साथ वो स्क्रीन पे ट्रांसलेट हुआ है एंड आई एम श्योर यही है इस फिल्म की एक और खासियत. लेडीज एंड जेंटलमैन, प्रेजेंटिंग द कास्ट एंड क्रू ऑफ दिस मूवी सेक्शन 375 एंड या वी विल हैव अ क्विक फोटो ऑप, उसके बाद वी विल टेक द क्वेश्चंस. या जी माइक ले लो. Good to go? जी. Thank you so much. जी. तो अब we'll take the questions. So and we start कहाँ से? Ladies first. Yeah, ladies first. जी. मेरा सवाल आपसे है इस विषय पे, तो बहुत ही पहले भी फिल्में बनी हैं लेकिन अगर अक्षय खन्ना, ऋचा जी इस तरह के उम्दा कलाकार हो तो उनके साथ एक जिम्मेदारी बढ़ जाती है. मुझे लगता है कि अक्षय जी बिना मतलब स्क्रिप्ट पे पूरा जब तक नहीं कर ले तब तक वो अपना रोल ओके नहीं करते हैं. तो इसमें जैसा कि मंगत साहब ने भी बताया कि आप लोगों ने काफी रिसर्च किया हाई कोर्ट और यहाँ गए थे, तो इसमें सिनेमैटिक लिबर्टी भी कुछ ली गई है या फिर बिल्कुल जैसा आईपीसी है? और मैम जो आईपीसी है वो खुद अपने आप में सेक्शन 375 है और ये जो हादसा जो उस फिल्म में दिखाया गया अपने आप में इतना ड्रामेटिक है कि उसको ऊपर से कुछ सिनेमैटिक लिबर्टी लेने की कोई हमको जरूरत लगी नहीं. अपने आप में ही इतना वो पेचीदा और इंटरेस्टिंग था दैट वी स्टक टू व्हाट द लॉ सेज. वी वेंट टू द रिसर्च, वी लाइक कुमार जी सेड, वी मेट अ लॉट ऑफ लॉयर्स. और सबसे बड़ी बात ये थी कि हम बहुत ही अनबायस तरीके से इस फिल्म को प्रेजेंट करना चाहते थे. तो जो ऋचा का कैरेक्टर है शी इज फाइटिंग lawfully for what she thinks is right. Akshay ji's character is fighting lawfully for what he thinks is right. तो इसमें सिर्फ फालतू का argument drama बढ़ाने के लिए हमने ऐसा नहीं किया है. But because law को इतना हमने ध्यान से पढ़ा तो जो arguments हैं वो आपको बहुत fresh लगेंगे, बहुत पेचीदा लगेंगे. जो normally हम law की फिल्मों में rhetoric ज्यादा होता है, dialogue बाजी ज्यादा होती है, but इसमें मुद्दा है, हर एक argument में एक मुद्दा है. So that way we stayed very true. जी, हमें ये जो पेपर आप लोगों ने दिया, मैंने पूरी तरह से तो नहीं पढ़ा है, लेकिन इसमें क्या जो 375 है उसमें ब्रूटल रेप और रेप दोनों का एक एब्सोल्युटली सजा अलग अलग हो जाती है? जैसे अगर निर्भया का ले तो उसकी तो डेथ हो गई, वो गाइड रेप है और ब्रूटल है. तो जो इसमें अलग अलग सबसेक्शंस हैं वो ये बताते हैं कि इफ इट इज मोर देन वन पर्सन तो क्या सजा है, इफ देयर इज फिजिकल असॉल्ट इन्वॉल्व, जैसे मारा गया निर्भया को या जो भी असॉल्ट उसके साथ, जितना खतरनाक असॉल्ट हुआ, दर्दनाक असॉल्ट हुआ, तो सजा बढ़ती जाती है. इन द एंड डेथ पेनल्टी है विच इज व्हाट वाज गिवन टू आई थिंक 4 पीपल हु वर कन्विक्टेड ऑफ रेपिंग निर्भया. तो जैसे जैसे आपके क्राइम का ग्रूसमनेस बढ़ती जाती है सजा बढ़ती जाती है. ओके, थैंक यू. एक्सेप्ट फॉर द जुवेनाइल, एक हम सबको मालूम है कि एक लड़का 17 साल का था जब तक केस चल रहा था, वो 18 का हो गया, लेकिन फिर भी बिकॉज लॉ डिमांडेड दैट ही बी ट्राइड एज अ जुवेनाइल, उसको 3 महीने के बाद छोड़ दिया गया. दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द पॉइंट्स ऑफ द फिल्म रेजेस. तो वाज जस्टिस डन और नॉट?
बिकॉज लॉ कहता है कि इसको छोड़ दो, पर पूरी कंट्री चाहती थी कि इसको भी दूसरों के साथ फांसी दो. तो क्या जस्टिस हुआ? क्या लॉ फॉलो किया गया? लॉ फॉलो किया गया, बट वॉज जस्टिस डन? सबका अपना अपना ओपिनियन हो सकता है. दिस इज हीना कुमावत फ्रॉम आवाज.com. अभी हमने देखा और उन्होंने भी बात की कि इस पेपर में बहुत सारी चीज़ें डिटेल में हैं. हम सेक्स एजुकेशन की बात करते हैं और हमें लगता है कि छोटी उम्र से ही बच्चों को इस बात की जानकारी या बताना चाहिए. तो आपको क्या लगता है कि इस तरह की चीज़ें सेक्शन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको स्कूल एजुकेशन से ही भले ही हायर स्टडीज से इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए ताकि लड़कियों में भी अवेयरनेस हो कि क्या है ये सेक्शन? आई मीन आई थिंक सेक्स एजुकेशन अपने आप में बहुत ज़रूरी चीज़ है और आई डोंट थिंक एनीबडी विल डिसएग्री कि अब जब से डेटा फ्री हुआ है यू हियर ऑफ दीज केसेस के जुवेनाइल्स ने गैंग रेप करके वीडियो अपलोड कर दिया. रेप वीडियोज़ आर वेरी पॉपुलर ऑन पॉर्न साइट्स. सो इन द एब्सेंस ऑफ सेक्स एजुकेशन यंग बॉयज यंग गर्ल्स विल टर्न टू पोर्नोग्राफी फॉर सेक्स एजुकेशन. दैट इज सच अ स्क्यूड वे ऑफ लुकिंग एट द वर्ल्ड. That is so wrong at a very base level. इस चीज़ को rectify करने के लिए it's all the more important to have a discussion, whether at home, अगर आप comfortable नहीं है अपने बच्चों तो school में बात कीजिए. मेरे school में था sex education and it really helped. We had a great relationship with between boys and girls. It was a co-ed school. और बहुत फ़र्क पड़ता है आपकी overall life और upbringing पे. तो ये ज़रूरी है. मुझे ये नहीं पता कि constitution पढ़ाने की ज़रूरत है या नहीं, क्योंकि वो lawyers पढ़ते ही हैं. पर ये तो बहुत basic बात है कि rape या molest या assault करना गलत है और ये सब जानते हैं. पर बावजूद इसके जो लोग करते हैं उनके दिमाग में भी कुछ एक मतलब जैसे criminal bent of mind, एक प्रवृत्ति होती है. उस चीज को एड्रेस करने के लिए आई थिंक सेक्स एजुकेशन इज वेरी एसेंशियल. आल्सो नॉट ओनली इन स्कूल मैन, आई थिंक इवन इन द हाउस, बिकॉज़ देयर आर लॉट ऑफ केसेस वेयर गर्ल्स आर बीइंग मोलेस्टेड बाय देयर ओन रिलेटिव्स एंड पीपल हु आर नोन टू देम. इनफैक्ट 98% ऑफ द केसेस दोस जहां पे जो मोलेस्टर था या असॉल्ट करने वाला था विक्टिम का जानने वाला था, तो वो घर पे भी आई थिंक द कन्वर्सेशन बहुत जरूरी, लड़कों के साथ भी लड़कियों के साथ भी. They should know the signs, they should know how to report abuse, they should be able to recognize abuse and not fear ke relative hai ya koi bhi hai jo bhi hai. इस फिल्म ये आने के ये स्क्रिप्ट आने से पहले आप लोग जानते थे कि सेक्शन 375 क्या है? Frankly, मैं नहीं जानता था. तो when I got the script, I read about it and that's how my education started. I did not. अरिचा यू अक्षय आप एग्जैक्टली रेप का होता है 375, मर्डर का होता है ये नंबर, किसी और क्राइम का वो नहीं मालूम था, लेकिन रेप का लॉ है वो तो सब जानते ही हैं. अरिचा आई थिंक इस साल अब क्या होगा ना आर्टिकल 15, 420, 377, 375 ये सब अब सिनेमा एजुकेशन का काम करेगी, तो जो नहीं भी जानता होगा उसको धीरे धीरे पता चल जाएगा. अच्छा इस सेक्शन में मी टू भी आता है जो इतना बवाल मचा पिछले दिनों. वी हैव नॉट कैटेगोरिकली यू नो ट्राइड टू टारगेट दैट मूवमेंट बिकॉज़ नो मूवमेंट शुड बी यू नो जज्ड. राइट नाउ इज जस्ट यू नो अभी इंडिया में वो अभी एक परचम पे नहीं पहुंची है, वो कहीं पहुंच रही है तो हमने उसको नहीं छेड़ा है. ठीक है द केस माइट सीम सिमिलर टू यू कि एक फिल्म डायरेक्टर है जिसने अपने एक जूनियर असिस्टेंट के साथ एलिजिडली रेप किया है एंड द क्रक्स ऑफ द स्टोरी इज फाइंडिंग आउट द ट्रूथ एंड ट्रूथ देयर इज अ फेमस सेइंग एज यूजुअल लाइज समवेयर इन द मिडल. सो द फिल्म डज नॉट टेक एनी साइड्स, नीदर द गर्ल्स और द बॉयज, इट्स कंप्लीटली अनबायस्ड व्यू एंड व्हेन बोथ आर राइट एंड यू कैन नॉट डिसाइड द केस देन व्हाट डज लॉ टेल यू टू डू एंड हाउ डू यू टैकल दैट. सो दैट इज द सेंट्रल क्वेश्चन. इतना मैं स्ट्रैटेजाइज नहीं करती और मुझे नहीं लगता कोई भी इतना सोचता है. एक्चुअली अच्छी स्क्रिप्ट्स
are so few and far between that when you get a good script, aapko apne aap ek lalach hota hai. Aur jab maine, everybody on the stage is somebody I wanted to work with and I'm very fond of and I deeply admire. So, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी मेरे लिए. और जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो मुझे ऐसा, देखिए मेरे सारे कैरेक्टर काफ़ी अतरंगी होते हैं, कभी डॉन होते हैं, कभी गाली बकने वाले, कभी रुआसी. मतलब ये मुझे पहली बार लगा थोड़ा नॉर्मल है, मतलब सिर्फ एक लॉयर है, कोई पिंप या ड्रग डीलर नहीं है या गाली देने वाली लड़की नहीं. तो आई वॉज एक्साइटेड अबाउट दैट ऑल्सो. और जहाँ तक एक किरदार का सवाल है, मैंने कोई भी लड़की इसके साथ रिलेट करेगी. व्हाई डू फाइट सो अग्रेसिवली फॉर समथिंग यू बिलीव इन इन इज रॉन्ग, समथिंग यू बिलीव इज राइट. क्योंकि एज अ वुमन यू कैन रेजोनेट कि हम आए दिन पेपर में पढ़ते हैं, वी ऑल हैव एक्सपीरियंसेस ऑफ हरासमेंट. तो वो जो चीज़ है ना, वो एक एंगर और एक एक ज़्यादा जोश देती है. मेरा एक बात तो मेरा सेट पे ब्रेकडाउन भी हो गया था, क्योंकि पता नहीं डायलॉग बोलते बोलते एक चीज मुझे ऐसे छू गई कि मुझसे आगे बोला ही नहीं गया. देन अजय एंड दे आर सो नाइस, इन्होंने अर्ली लंच ब्रेक, यार जाओ खाना खा लो. तो मैं रो धो के आराम से, व्हेन आई वाज रिलैक्स्ड आई केम बैक इनटू द सीन. बट इट वेरी चैलेंजिंग रोल. और मैं इसमें, मुझे इस फिल्म में, इस सब्जेक्ट में और अपने किरदार में यकीन है. अजय सर, आपके सामने विकास फ्रॉम न्यूज़ नेशन. जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, और हमने देखा भी इस अभी जब ट्रेलर हम लोग देख रहे थे तो उसमें भी दूसरा पहलू हम लोगों ने जो देखा वो अब ये कि कभी कभी इस सेक्शन को जो है वो ढाल भी महिला कभी कभी बना लेती हैं, जो सही नहीं होता. उस तो उस एंगल को भी सर कितना आपने इस फिल्म में दिखाया है, और क्या उसका सुझाव क्या है? एक सवाल ये है, और दूसरा फिर मैं जी वो भी अभी पूछ लीजिए. दूसरा सर थोड़ा फिल्म से अलग है, तो इसलिए पहले देखिए. इन द वर्ल्ड ऑफ लिटिगेशन इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से कि कौन आदमी एग्जैक्टली सच बोल रहा है, कौन आदमी एग्जैक्टली गलत बोल रहा है. लाइक ये वेरी राइटली सेड कि सच कभी पूरा सफ़ेद नहीं होता और झूठ कभी पूरा काला नहीं होता. शायद इसीलिए लॉयर्स काला और सफ़ेद दोनों पहनते हैं, ठीक है, बिकॉज उनको भी थोड़ा पैंथरेबाजी करनी पड़ती है. बट द जोक्स असाइड, दे हैव डेफिनेटली बीन केसेस दैट हैव कम टू लाइट वेयर अ वुमन हैज यूज्ड दिस एज अ वेपन, एंड बट द मेजॉरिटी ऑफ केसेस यू नो आर नॉट दैट. ओके, दैट इज व्हाई द लॉज, स्पेशली आफ्टर द निर्भया इंसिडेंट इन 2013, द क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट केम एंड लॉट ऑफ चेंजेस वर मेड टू द लॉ which were very strong to protect the women. Now there is a, whenever you do something like that to protect one side, there always is a small possibility that the other side might misuse it. That's, you just have to live with that damage. That's collateral damage. तो उतना ही है. जी, और दूसरा सवाल अक्षय सर आपसे भी है और ऋषा आपसे भी. हम लोग देख रहे हैं कि जो अभी इस वक्त हालात ऐसे हैं कि जो हमारे हमारा पड़ोसी मुल्क है वहाँ हिंदुस्तानी फिल्मों को जो है वो बैन कर दिया गया है, लेकिन अभी देखा गया कि कुछ सिंगर जो है वहाँ परफॉर्म करके आए हैं, उनको लेकर सवाल उठा है. तो क्या रिएक्शन, एक अगर खाली रिएक्शन आप लोग दे पाए, क्या क्या कितना सही लगता है कि जब पड़ोसी मुल्क बैन करता है और उसके बावजूद सिंगर वहां पर जाते हैं और परफॉर्म कर कर आते हैं? देखिए मेरा बिल्कुल अलग पॉइंट ऑफ व्यू है. मुझे लगता है आर्टिस्ट जो होते हैं वो प्यार की बात करते हैं, अमन की बात करते हैं. हमारा एक कॉमन कल्चर है, मैं पंजाबी हूँ, बुल्ले शाह हम इस तरफ भी गाते हैं उस तरफ भी गाते हैं. मुझे लगता है आर्टिस्ट को बैन करते हैं लोग इसलिए क्योंकि आर्टिस्ट दोस्ती करवा सकते हैं दोस्त. उसकी वजह कुछ और है. कॉन्फ्लिक्ट खत्म करने के लिए यू हैव टू स्टॉप सीइंग यू नो यू हैव टू सी द अदर साइड इज ह्यूमन. तो सबसे बड़ा पहला विक्टिम जो होता है कॉन्फ्लिक्ट का वो आर्ट और ह्यूमैनिटी होती है. देखिए ना, क्रिकेट है, गाने हैं, ये सारी चीजें, जब लॉ, टेररिज्म, अटैक, सिटीजंस आपस में मुझे लगता है अमन और शांति चाहते हैं. इट्स ऑलवेज एंटी सोशल एलिमेंट्स, टेररिस्ट्स, ईवल माइंडेड पीपल जो ऐसे कियोस को क्रिएट करते हैं. तो मैं इस पर, मेरा कोई स्टैंड नहीं है. मुझे लगता है हालात है, वो हवा का रुख बदलेगा तो हालात भी बदल जाएंगे. मुझे ऐसा लगता है. मुझे हमेशा लगता है कि आर्टिस्ट अपने दिल से गाना गाते हैं, फिल्म बनाते हैं, पोइट्री लिखते हैं. हम कहाँ किसी से दंगे फसाद की बात करते हैं. आर्टिस्ट तो सिर्फ प्यार की बात करते हैं. अक्षय सर आप भी अगर रिएक्शन दें इस पर. तो नहीं,
ये तो पॉलिटिक्स है, हम इसके ऊपर क्या हम बोले. सो आई थिंक दैट्स सेइंग अ लॉट. हाय रिचा, हाय अक्षय, दिस इज रवि. मैं एक्टर्स से पूछना चाहूंगी कि ये जो बॉलीवुड में मी टू का जो ये चला हुआ है, तो काफी एक्टर्स और एक्ट्रेसेस हैं जो जिन पे अक्यूज्ड है मी टू के, उनके साथ काम नहीं कर रही है. जैसे कि हाल ही में दीपिका पादुकोण ने मना कर दिया लव रंजन के साथ फिल्म करने से. तो आप लोग का इस पे क्या टेक है और आपने इसके बारे में क्या सोचा है कि क्या आप कंफर्टेबल होंगे इनके साथ काम करने के लिए या नहीं? हर केस अलग अलग होता है, एवरी केस इज डिफरेंट. केस के ऊपर जाना चाहिए. ज़्यादातर जब आप किसी के साथ काम करें एज अ डायरेक्टर, एज अ कोस्टा, तो काफ़ी हद तक आप एक दूसरे को मतलब दोस्ती हो जाती है, एक दूसरे को समझते हैं. तो यू अंडरस्टैंड अ पर्सन, यू अंडरस्टैंड कि ये बंदा या ये औरत इस चीज़ का केपेबल है कि नहीं है. तो आई सपोज एवरी पर्सन विल टेक द ओन डिसीजन एट दैट पर्टिकुलर टाइम. ऐसा जनरलाइज नहीं किया जा सकता है. And one thing I want to say to this, like, you know, just put, imagine, hypothetically speaking, the organization where you work for, anybody else works for, one of the sort of senior guys is accused of a Me Too, all right? So would you stop working for that organization? It's your job, right? Would you stop working? I put the question to you. So it's very difficult, right? You would not, so. Sir, corporate. पर मैं मतलब मीडिया भी जाती है ना मीटियो अक्यूज्ड के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में. मैं माइक उस तरफ भी टर्न करूं तो आपको अपने गिरफ्तार में झांकना पड़ेगा. बात यह है कि जब तक लीगली गिल्टी इनोसेंट प्रूव नहीं होता, मीडिया में ट्रायल चलाना, ट्विटर पे ट्रायल चलाना अलग बात है. मैं उन केसेस की बात कर रही हूं जहां एक या एक या दो एलिगेशन है, उनकी बात नहीं करी जहां 19-20 लोग सामने आए हैं. दैट द वॉल्यूम ऑफ द पीपल हु आर सर्वाइवर स्पीक्स फॉर इटसेल्फ. पर ये एक सोशल प्रॉब्लम है, हम सबको इसे एड्रेस करना होगा. और दूसरी बात ये है कि ऑनलाइन लिंच मॉब बना के किसी का करियर ठप कराना, अगर किसी पे एलिगेशन लगी है, आप जितना भी चाहो वो मुरझा के मर तो नहीं जाएगा ना, वो जिंदा रहेगा. उस चीज को कैसे एड्रेस करें, इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड. जनरल रूल नहीं हो सकता. आई थिंक आई वुड अग्री टू हर. आई वुड नॉट जज एनीबडी जस्ट बिकॉज ही इज बीन अक्यूज्ड. कोर्ट ऑफ लॉ है हमारा जज करने के लिए हु इज राइट एंड हु इज रॉन्ग. तो जब उन्होंने, जब वो अक्यूज्ड को बोलेंगे या ही इज गिल्टी, देन वी ऑल हैव समथिंग टू से और टॉक अबाउट. बट व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ, we don't know what is true and what's not. The entire Twitter trolling which happens on accused and people putting anonymous post, it's just not right. And people are suffering. I mean, they are really suffering in their careers. So I think that's wrong. Just, I think we have court to decide this and we should just leave it to them. We should trust our courts, our justice system. अक्षय एंड रिचा, दिस इज रवि फ्रॉम एबीपी न्यूज. आप दोनों से सवाल है कि आज भी जब रेप विक्टिम को न्याय दिलाने की बात होती है तो हमारा जो लीगल सिस्टम है वही उसे सपोर्ट नहीं करता है. जिस तरह से लीगल सिस्टम को तोड़ा मरोड़ा जाता है, इन्वेस्टिगेशन लेवल पे जिस तरह से इन्वेस्टिगेशन होता है, और लड़की, दूसरा पहलू ये भी है कि लड़कियों को ही स्टिग्मेटाइज किया जाता है. अगर लड़की सामने आती है, पुलिस स्टेशन जाती है, अदालत जाती है, तो हमारा समाज जिस तरह का समाज है, हम कहते हैं कि हम मॉडर्न लोग हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी थिंकिंग भी ऐसी है कि हम लड़कियों को ही एहसास कराते हैं कि तुम्हारे साथ कुछ गलत हुआ है. तो इस ये जो सोच है लोगों की आज भी नहीं बदली है, उसके बारे में आप दोनों क्या कहना चाहेंगे? देखिए, हम एक पुरुष प्रधान समाज में रहते हैं, ठीक है. रेप भी आदमी करता है. अभी तक मैंने तो अपनी लाइफ में नहीं पढ़ा कि औरत ने रेप कर दिया हो. तो एक सोशल अरेंजमेंट है, नॉट जस्ट इन इंडिया, ऑल ओवर द वर्ल्ड. उसमें विक्टिम शेमिंग ये फ्रेज ही इसलिए आया है क्योंकि लोग लड़की से पूछते हैं, तुम क्या कर रही थी, तुमने क्या पहना था, तुमने, डिड यू आस्क फॉर इट.
And we have to change our own attitude towards this crime, which carries so much social stigma. Hum rape ke liye aise cheeze bolte hain ki uski izzat loot li, uski naak kat gayi. Izzat to uski lootti hai ki jo jisne apna aapa khoya hai, jisne who lost control. We all have to change our attitude. Jis din ye attitude change hoga na, to rape victim ka chehra nahi blur hoga. उसके साथ जो आरोपी है उसका चेहरा ब्लर होगा. दैट इज द बिग डिफरेंस. वी ऑल हैव टू मेक दिस चेंज. वेल सेड. अक्षय, कुछ कहना चाहेंगे आप इसमें? आई थिंक शी सेड इट मच बेटर देन आई कुड सेड इट. थैंक यू. एक सवाल. एक दीवानगी ज्यादातर थ्रिलर थी. I was playing a lawyer, but the film was more of a thriller genre. This is a proper courtroom drama. So, ये मैं पहली बार try कर रहा हूँ, experiment कर रहा हूँ, और काफी जबरदस्त experience रहा, क्योंकि दुनिया ही अलग है. और जब हम बाहर से उसे देखते हैं, तो कुछ और मतलब नजर आता है, और जब आप खुद उस दुनिया में as an actor भी आप जब घुसते हैं, तो you just learn a lot and you experience a lot of emotions and thoughts and ideas that maybe you would have not previously. But having said that, the story is so not only topical but relevant no matter which year you're living in, because it's something that's happening all the time. And how these kind of cases are looked upon, whether you are part of the defense or you're part of the prosecution, or whether you are a judge or whether you are a normal person in the public viewing it on TV or reading the papers. So all the angles have been taken into consideration in the writing. So it gives you, the film gives you a holistic view of one particular case. So bahut hi interesting hai, I think, for the audience and especially for us actors. It's been a great experience. Richa, here. You're behind. I'll come to you. हाँ, इसका वैसे हमारी फिल्म से कोई लेना देना है नहीं. मैं अपने आप को इन दोनों मुद्दों पे ज़्यादा एजुकेट करके आपका सवाल का जवाब देना चाहूँगी, क्योंकि ये अभी अभी हुआ है. कोई भी चीज़ जो इमिजिएटली होती है उस पर ऐसे फास्ट फूड की तरह हम रिप्लाई नहीं कर सकते. उसका रैमिफिकेशंस क्या है, अलग अलग पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होगा उस पर. मतलब मेरा ये मानना है कि ये सारी चीज़ें अच्छी नीयत से की गई हैं, और मैं यही मानना चाहूँगी कि इसमें डिस्क्रिमिनेशन या इस तरह का कुछ इन्वॉल्व नहीं है. और मैं ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहूँगी, इससे ज़्यादा हम लाचार नागरिक कर क्या सकते हैं. ठीक है. पाठक जी आप एक सवाल आप दो. रिचा, वी नो यू एज अ वेरी वोकल पर्सन, यू ऑलवेज शेयर योर व्यूज. तो आपका ये इस फिल्म में आपका जो ये जो कैरेक्टर है, आपके कितने खुद के इनपुट्स थे या नहीं थे, और यू हैड टू टेक एक्स्ट्रा एफर्ट टू लर्न द लैंग्वेज ऑफ, यू नो, लाइक द लैंग्वेज ऑफ लॉ? There is a language of law. There is जो terms हम use करते हैं, जैसे कि story is a technical term in law, theory is a technical term in law, tainted evidence is a technical term in law. So these things Ajay had to educate me with, and I was really happy to learn that, you know, so much is going on in a courtroom. मतलब तर्क वितर्क की बात. आई कैन रेजोनेट विद दिस कैरेक्टर पर्सनली बिकॉज आई फील लाइक आई हैव अ सेंस ऑफ जस्टिस. बट ऑल द टेक्निकल असिस्टेंस दिस गाय. और रिसेंटली यू नो वी सॉ नेशनल फिल्म अवार्ड्स के विनर्स अनाउंस हुए थे परसों. लॉट ऑफ गुड फिल्म्स हैव गॉट अवार्ड्स, काफी अच्छी फिल्म्स के विद गुड सब्जेक्ट्स हैव बीन अप्रिशिएटेड. हाउ इम्पोर्टेंट इज द एनकरेजमेंट बाय अ प्लेटफॉर्म लाइक नेशनल फिल्म अवार्ड्स फॉर फिल्म्स लाइक परहैप्स इन आर्टिकल 15 और दिस पर्टिकुलर फिल्म, यू नो, जो एक एनकरेजमेंट मिलना चाहिए ऐसे फिल्म मेकर्स को, वो कितना इंपॉर्टेंट है ऐसे बड़े प्लेटफॉर्म पे? एक ऑडियंस के एनकरेजमेंट से बड़ा एनकरेजमेंट कोई नहीं होता. The audience encourage कर दे, we'll be very happy. अक्षय, आप कुछ कहना चाहेंगे, you know, on this? He said it correctly, but when your own country gives you an award, I think
that's the ultimate award to get. पाठक जी आपने और अजय जी ने बहुत अच्छी कहानी लेकर आ रहे हैं. इसमें कहीं भी ऐसा नहीं लग रहा है कि रेप के बहाने आप कोई सनसनी फैलाना चाहते हो. बहुत अच्छे से डील किया है जैसा हमने इसमें देखा है. लेकिन इस फिल्म में जो कैरेक्टर है, पर्टिकुलर लड़की का कैरेक्टर, उसकी जाति का जिक्र किया गया है, तो क्या वो कुछ मुद्दा, मतलब वो कुछ निचली जाति है या जो भी है, वो उनके वकील ने जिक्र किया कोर्ट में. ओके, हाउ शी इज प्रेजेंट करने का कारण भी है. ओके ओके ओके. राहुल स्ट्रेट हियर. यहां Rahul, a word about your character and what were the kind of emotions that went through while shooting for it? I think bahut hi difficult character hai. Aur in fact one of the jail scenes even I broke down. And mujhe lagta Richa us taraf breakdown hogi aur main is taraf. But yeah, it's a very difficult character to portray for an actor, because after all, you know, nobody wants to be associated even dur se with the stigma like that. But mujhe lagta hai har kahani ke kirdar hote hain, villain hote hain, hero hote hain, grey characters hote hain, aur actors ka kaam yahi hai ki apna kaam dharm se nibhaye aur jitni achhi tarike se wo us character ka portray kar sakte hain wo kare. Aur mujhe lagta hai maine wahi kiya. Rahul has portrayed that character with utmost dignity and belief. So I'm very thankful to him for that. I'm really very thankful. Thank you. Rahul, you're also from Jammu and Kashmir. How is your family out there? If you have any family out there, have you been able to establish? देखिए, मैं कश्मीरी माइग्रेंट हूँ, मैं कश्मीरी पंडित हूँ. हमारी कोई फैमिली वहाँ नहीं रहती अब. हम बहुत 1989-90 से ही छोड़ के चले आए. और जब लोग छोड़ते हैं तो कुछ कट्टरपंथियों की वजह से छोड़ते हैं, लेकिन कट्टरपंथी सिर्फ मुसलमान नहीं होते, हिंदू भी होते हैं, क्रिश्चियन भी होते हैं, ईसाई भी होते हैं, सिख भी होते हैं. हर धर्म में कट्टरपंथी हो सकते हैं, लेकिन हर धर्म में बहुत अच्छे लोग भी होते हैं. तो कश्मीर में बहुत अच्छे लोग भी हैं, बहुत ज़्यादा लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत कम लोग बहुत बुरे होंगे शायद. तो मैं ये कहता हूँ कि जैसे कोई अब अगर किसी कट्टरपंथी का बच्चा भी यहाँ खड़ा हो और एक बुलेट वहां से आए, तो मैं अपने आप को उसके सामने खड़ा कर दूंगा. आई डोंट हैव एनीथिंग अगेंस्ट देम एंड आई ओनली प्रे टू गॉड कि ये जल्दी से खत्म हो जाए मामला और सब ठीक हो जाए पहले की तरह. जी ऑल्सो वन सेकंड नितिन, यू नो देयर इज अ सीन इन द ट्रेलर वेयर आई थिंक मीराज कैरेक्टर इज यू नो while interrogated by the police officer, he asks whether you are habituated to sexual intercourse or not. There is something called as the two finger test, which although banned by the Supreme Court is still implemented by doctors illegally. Have you touched upon the same, and what do you guys think about it? The two finger test as you rightly said has been banned, and if the case history, assault history, तो जब असॉल्ट हिस्ट्री से उससे पूछा जाता है कि एग्जैक्टली क्या हुआ, एक ग्रूसम डिटेल में पूछा जाता है, इट्स वेरी इन्वेसिव, ऑलमोस्ट लाइक बीइंग रेप्ड अगेन. बट व्हाट यू से देयर इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज अगर आपकी बॉडी में वो प्रूफ नहीं मिला, आपके डीएनए स्वॉब्स में नहीं मिला या फिंगरनेल स्क्रैपिंग्स में नहीं मिला, तो द डॉक्टर विल राइट दैट द रिपोर्ट विल नॉट विल गो इन द फेवर ऑफ द एक्यूज्ड. सो इसीलिए उतना डिटेल में पूछते हैं ताकि कोई डिस्क्रिपेंसी ना रह जाए. और ऐसे सवाल हैं फिल्म में, देखिए तो बहुत छोटा सा आपने एक पार्ट देखा सीन का, जब आप सवाल वो डॉक्टर पूछेगा, इट्स जस्ट शॉकिंग एंड यू नो आप मैं आपको बता नहीं सकता. आफ्टर गेटिंग रेप्ड दैट्स द लास्ट थिंग अ वुमन नीड्स, बट इट इज डन, इट इज इंपॉर्टेंट. आई वांट टू जस्ट आस्क लाइक थ्रू दिस फिल्म आर यू ऑल गिविंग एनी message which could help the society? I mean, is there anything, is it like empowering or anything of? Definitely. I think the way this film dissects the law, a lot of people do not know what actually constitutes rape. Okay, I'll just give you a small example. Like the boy and a girl are going around and the boy is pressurizing her to have sex with her. She refuses, says, I'm not ready. Boy says, okay, fine, then I want to break up, you know, and in that pressure, she agrees to sleep with him. Even that is rape. Lot of people do not know that. Hmm. You know, अगर हम इस पे action लेने लगेंगे तो 90% boyfriends jail में होंगे. Can others also throw light on this, like Richa, Akshay, and Rahul, and Meera on this particular point? Like, does it help the society? I think
more than educating the audience, एक definitely एक debate चालू हो जाएगा, एक conversation चालू हो जाएगा, और वो बहुत जरूरी है, मेरे हिसाब से. I think so. What do you think? That also, I think it's going to scare the men a little bit because they really don't know. You know, there's a lot of things which are like, you know, you do it and you don't realize what you're doing. But if you really read the law, it can really go against you. So in that sense, I think it'll help men to realize and to understand, especially men who are in a position of power, that, you know, what they can or cannot do. In that sense, yeah, but debate definitely, you know. And, you know, main aapko daave ke saath keh sakta hun, the beauty of this film is that it's going to be a very divided house. A lot of women are going to go root for the man. A lot of men will root for the women. And of course, women for women and men for men too. So in that sense, we'll start a great dialogue. Akshay and Richa, what's your take on marital rape? This film is not about marital rape at all. That is a totally separate subject. This has got nothing to do with marital rape. We'll take last two questions. Akshay and Richa, ek sawal aur isse hatke. जब भी देश में कोई भी बड़ी प्राकृतिक आपदा आती है तो बॉलीवुड हमेशा आगे आता है और हेल्प करता है. लेकिन अब एक छोटा सा क्रिटिसिज्म होने लगा है कि कोल्हापुर और सांगली में जो बाढ़ आई है, बॉलीवुड सामने नहीं आ रहा है, कोई हेल्प नहीं कर रहा है, क्रिटिसिज्म हो रहा है. इस बारे में कोई राय है आप लोगों की? अरे अभी देखिए, जब तक मैंग्रोव्स कटेंगे, ग्लोबल वार्मिंग होगी, सूखा पड़ेगा कहीं पे, कहीं पे बाढ़ आएगी. पॉलिसी चेंज, लॉन्ग टर्म पॉलिसी चेंज ही एक चीज है जिससे ये सारी आपदाएं आना बंद होंगी, क्योंकि हिंदुस्तान बहुत बड़ा देश है ज्योग्राफिकली. और जी हाँ, बॉलीवुड की जिम्मेदारी है कि आगे आए. बॉलीवुड से ज़्यादा शायद उन लोगों की है जिनको हम वोट देते हैं, फिर उनको टैक्स भी देते हैं. तो मुझे लगता है कि हम बॉलीवुड को इतना बड़ा रोल मॉडल ना बनाएं, क्योंकि हम भगवान नहीं हैं. मतलब हम बेचारे एक्टर हैं जो ट्रेलर लॉन्च पे आके आपके सामने आए सवालों का जवाब देने. तो अभी इकोनॉमी, पॉलिटिक्स, बाढ़, हम नहीं चाहते कि बाढ़ आए, पर हम क्या करें, अब आ रही है बाढ़, हर जगह आ रही है. पिछले साल केरला में, इस साल महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरल, हर जगह आ रही है बाढ़. पॉलिसी चेंज की जरूरत है. कहीं 12 बिलियन मेट्रिक टन आइस मेल्ट होगी तो पूरी दुनिया में सी लेवल राइज करेगा. क्लाइमेट चेंज इज अ रियलिटी, वी ऑल हैव टू अंडरस्टैंड. जी, आखिरी सवाल. थैंक यू सो मच. पूछ रहे थे. तुम्हें किसने बोला ऐसे फ्री में कर लेते? मैं एक्चुअली जुड़ा इस फिल्म के साथ क्योंकि मुझे अजय की जो राइटिंग थी, मुझे बहुत ज़्यादा, बहुत कुछ ऐसी राइटिंग थी जो मैंने कभी पहले नहीं देखा था. और जिस मैच्योरिटी से, जिस डेप्थ में जाके अपना पूरा लाइफ का और सोल का एक्सपीरियंस इस्तेमाल करके अजय ने इस पिक्चर को लिखा है, और उससे मैं बहुत इंस्पायर हुआ. एंड जब आप पिक्चर देखेंगे तो आई एम श्योर आप पहचान पाएंगे कि जिस शख्स ने ये पिक्चर लिखी है, डायरेक्ट किए हैं, बहुत ही मैच्योरिटी और कुछ मल्टीपली नुआंस्ड और वेरी फ्रेश राइटिंग, वेदर इट्स द डायलॉग, वेदर इट्स रिलेशनशिप्स बिटवीन द कैरेक्टर्स, वेदर इट्स हिज टेक ऑन दिस पर्टिकुलर लॉ, हिज टेक ऑन द जुडिशियल सिस्टम, ऑन मेनी लेवल्स द राइटिंग हैज बीन एक्सट्रीमली
high. And that is what really attracted me to the subject. Thank you so much, ladies and gentlemen. Just one question, not about the film, just a fun question, Akshay, for you, because Dil Chahta Hai completed 18 years and it was trending all over Twitter recently. So I just want to know from you, you know, like if you look back, like what do you think the three characters would be today after 18 years? Where would they be headed? Just a fun question for you, as a Dil Chahta Hai fan. In fact, I always told Farhan, I said, wait till all of us are 50 plus. And then make Dil Chahta Hai too. So then it'll be fun. If you make it after 10 years, 15 years, no fun. So I think now Amir is 50 plus. Saif will be there soon. I have to take a little more time. Then we'll see. Thank you so much, ladies and gentlemen. And now for the final photo op, I'd like to invite some very important people on stage. Mr. Aditya Choksi, who's the co-producer, ladies and gentlemen. And also Mr. Murli, yahan pe humare saath hai, the associate producer, ladies and gentlemen. So it's time for the final photo op. The cast, please. Yeah. Thank you.